क्या आपने कभी ऐसा महसूस किया है कि आपको खांसी है, आपने कफ सिरप लिया परंतु ये ठीक नहीं हुआ, फिर आपने एक और सिरप इस्तेमाल किया परंतु इस बार आपने अपने आप को बहुत सुस्त महसूस किया कि आप पूरे दिन कुछ काम नहीं कर पाए। अगर ये सब आपको या आपके बच्चों को हुआ है तो ये एकदम नॉर्मल है। बाजार में बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जो खांसी को दूर करने का काम करते हैं, परंतु इनमें से कई प्रोडक्ट्स आंशिक रूप से प्रभावी हैं, क्योंकि इनमें एंटीहिस्टामाइन नाम का ड्रग है जिसके साइड इफेक्ट की वजह से आप बहुत सुस्त महसूस करते हैं और कई बार आपको घबराहट महसूस होती है। इन सब के बावजूद हर साल 1000 करोड़ से ज्यादा मूल्य की ऐसी अधूरी दवाइयाँ खरीदी जाती हैं। खांसी को समझने के लिए एलर्जी को समझना जरूरी है। जब हमारे शरीर पर बाहर से डस्ट, कीटाणु या कोई अन्य बाहरी पदार्थ अटैक करते हैं तब एलर्जी होती है। जब एलर्जी होती है तब हमारे शरीर के मस्ट सेल्स फूटते हैं और हिस्टामाइन रिलीज करते हैं। जब हिस्टामाइन रिलीज होता है तब हमें जलन, चिड़चिड़ापन, नाक में पानी आना जैसी अन्य समस्याएं होती हैं। सामान्य दवाओं में ऐसा कोई ड्रग मौजूद नहीं है जो कि मस्ट सेल्स को फूटने से रोके। उनमें सामान्यतः एंटीहिस्टामाइन्स होता है जो कि पहले से मौजूद हिस्टामाइन्स को समाप्त करता है, जिससे प्रभाव तो संतोषजनक होता है परंतु मस्ट सेल्स को रोकने में ये असक्षम है। तो क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे हम खांसी के दौरान मस्ट सेल्स को फूटने से रोकें? एलिमेंट्स वेलनेस ने आयुर्वेद की बुद्धिमत्ता का उपयोग आधुनिक विज्ञान के फॉर्मुलेशन के साथ करके सामान्य खांसी के लिए एक बेहतरीन एवं प्रभावशाली इलाज ढूंढ निकाला है जो आप और आपका परिवार समय समय पर महसूस करता है। पेश करते हैं एलिमेंट वेलनेस कफ नेल रिलीफ फॉर्मूला, एक ऐसा प्रोडक्ट जो कि 100% नेचुरल एक्टिव्स द्वारा सामान्य खांसी के लिए बनाया गया है। ये प्रोडक्ट 3 तरीके की खांसी का इलाज करता है। एलर्जी से होने वाली सूखी खांसी, छाती में संक्रमण के साथ गीली खांसी, छाती में एलर्जी की वजह से होने वाली खांसी। एलिमेंट वेलनेस कफ नेल रिलीफ फॉर्मूला सावधानी से चुने गए 9 हर्ब्स द्वारा बनाया गया प्रोडक्ट है जो सदियों से खांसी से लड़ रहा है। तुलसी, वसाका, कुलांजन, यष्टिमधु, पीपली, बनाफसा, कंटकारी, शठी और सतपुदीना। इस प्रोडक्ट में मौजूद हर्ब्स अनेकों फायदे देने के लिए जाने जाते हैं, जैसे कि एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी, इम्यूनिटी बढ़ाना, मस्ट सेल्स को फूटने से बचाने के साथ साथ एंटी एलर्जी की एक्टिविटी प्रदान करना, गले की खराश कम करना, गले का दर्द कम करना, बलगम को गीला करके उसको निकालने में मदद करना। एलिमेंट वेलनेस कफ नेल रिलीफ फॉर्मूला घर के सभी सदस्यों के लिए उपयुक्त है, खासकर बच्चों के लिए, क्योंकि ये मीठा है और आपको सुस्ती भी महसूस नहीं होती और डायबिटीज के रोगी भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि ये शुगर फ्री है। हमारा मानना है कि ये प्रोडक्ट बाजार में उपलब्ध अन्य नेचुरल प्रोडक्ट से बेहतरीन है क्योंकि इसमें अन्य प्रोडक्ट्स के मुकाबले ज्यादा मात्रा में एक्टिव हर्ब्स मौजूद हैं। एलिमेंट्स वेलनेस कफ नेल रिलीफ फॉर्मूला, ये खांसी को सुलाए, आपको नहीं।